तो दोस्तों, चाहे आप कोई भी सभी मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल करते हो, चाहे वो वीवो, सैमसंग या कोई भी मोबाइल फ़ोन हो, और अगर उसका वॉल्यूम पहले की निस्बत लो हो गया है तो उसको आप सिर्फ एक क्लिक में कैसे बढ़ा सकते हैं 200%। तो आज की वीडियो में यही हम बात करने वाले हैं। आप अगर गेमिंग करते हैं और गेमिंग में आपको फुट स्टेप्स वगैरह या आपको हैंड फ्री के ज़रिए या हेडफोन के ज़रिए आवाज़ कम आती है, तो उसका भी हाल बताने लगा हूँ इस वीडियो को। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो के बाद आपके मोबाइल का जो स्पीकर है वो बिल्कुल ही बदल जाने वाला है। लेकिन अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो चैनल न्यू है, इसको सपोर्ट के लिए सब्सक्राइब लाजमी कीजिए, और वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक लाजमी कर दीजिएगा। तो चलिए आइए चलते हैं मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पे। तो अभी हम लोग आ चुके हैं मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पे। आपने सबसे पहले सेटिंग को ऑन कर लेना है। थोड़ा सा आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको नीचे नज़र आएगा अल्ट्रा गेम मोड, इसको आप क्लिक करेंगे। इसको क्लिक करने के बाद आपको ईट स्पोर्ट्स मोड भी मिल जाता है गेमिंग वगैरह के लिए। काफ़ी बेहतरीन फंक्शन है, आप इसको भी चेक कर सकते हैं। तो नीचे आपको जो मैंने आपसे बात की थी साउंड के लिए, तो नीचे आपको ये मिल जाता है साउंड क्वालिटी एंड इफ़ेक्ट। इसको आप क्लिक करेंगे, ऊपर आपको गेम सराउंडिंग साउंड नज़र आएगा। एक आपको नज़र आ रहा है नियर साउंड, दूसरा आ रहा है वाइड साउंड। नियर का मतलब है जो पास वाला आपका एनिमी है वो आपको नज़र आएगा उसका साउंड, और जो वाइड साउंड है दूर से भी आपको वही सारी होगी कि दूर से क्या हलचल हो रही है। तो ये नियर ही बेस्ट है गेमिंग वगैरह के लिए, ये काफ़ी बेहतरीन फंक्शन है, आप इसको चेक कर सकते हैं। तो नीचे आपको ईयर कस्टमराइज आ रहा है साउंड इफ़ेक्ट, आप इसको ऑन करेंगे। तो आप जब इसको ऑन करेंगे तो एक आपको नज़र आ रहा है अंडर 30 ईयर ओल्ड और एक अंडर 60 ईयर ओल्ड। तो इसका ग्राफ आप चेक कर सकते हैं कि कितना ज़्यादा इसका साउंड होगा। तो आप इससे अपना साउंड बढ़ा सकते हैं, और ये 30 ईयर का ग्राफ है। तो ये वाला फंक्शन है जिसके ज़रिए आप अपना बढ़ा सकते हैं साउंड। जिसका साउंड कम है, मेरा सही साउंड है इसलिए मैं अंडर 30 रख देता हूँ। तो ये भाईजान फंक्शन है, इसको आप चेक कीजिएगा। अगर आपका मोबाइल का जो वॉल्यूम है वो स्लो हो चुका है तो इससे आप अपने वॉल्यूम को सही कर सकते हैं।